हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ उन होम रेमेडी के बारे में। अगर आपके बच्चे को खांसी हो गए तो आप उसे कैसे ट्रीट करें और कैसे उसकी देखभाल करें आप, क्योंकि अभी कुछ दिनों से मैंने जो अभी होम रेमेडी ट्राई किया है वो मुझे बहुत ज़्यादा ही अच्छा सपोर्ट किया है और बहुत ज़्यादा ही उससे मुझे मदद मिली है। आई होप आपको भी ये वीडियो पसंद आए और आप पे आपके बच्चे जिस एज के भी हो उस पर आप अप्लाई करके आप देख सकते हैं कि उसे कौन सा रेमेडी सूट कर रहा है। मैं एक बात यहाँ पर क्लियर करना चाहती हूँ, अगर आपके बच्चे 6 मंथ से नीचे हैं या 6 मंथ तक हैं तो आप उसे कुछ मत दो। आप डायरेक्ट उसे डॉक्टर के पास लेके जाओ, उसे दिखाओ, वो जो भी बोलेंगे आप डॉक्टर की बातें मानो। यहाँ पर कोई होम रेमेडी मत करो, किसी की बात आप मत मानो, क्योंकि बहुत लोग को कैसे है, अगर आप बच्चे जब बीमार पड़ते हैं तो पहले वो होम रेमेडी करना चाहते हैं, फिर इसके बाद अगर वो ठीक नहीं होता है तो डॉक्टर के पास आते हैं। लेकिन सबसे पहले आप ये मेक श्योर करो कि आपके बच्चे को खांसी किस वजह से हुई है, या उसे एलर्जी हो गया है या फिर बच्चे कुछ ऐसे कांटेक्ट में आए हैं जो उसको खांसी हो गया है। पहले आप इस चीज़ों को अच्छे से आप देखो। सिर्फ ऐसा नहीं हो कि आप सिर्फ खांसी को ट्रीट करते रह जाओ, क्या सर्दी हुआ है या फीवर हुआ आप उसे इग्नोर कर दो, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी फीवर सब चीज़ है तो आप इम्मिडिएटली उसे डॉक्टर के पास ले जाइए। डॉक्टर जो बोलेंगे उसे आप फॉलो कीजिए और वो उसे अच्छे से ट्रीट कीजिए, क्योंकि खांसी होने की बहुत सारे वजह हो सकती है। उनमें से कौन सा वजह क्या है आप पहले उसे पता करो। ऐसा नहीं हो कि सिर्फ खांसी है तो हम सिर्फ खांसी को ट्रीट कर रहे हैं, अगर सर्दी है तो हम उसे इग्नोर कर रहे हैं, या फीवर है तो भी इग्नोर कर रहे हैं। वो केस बहुत ज़्यादा ही गलत हो जाएगा आपके बच्चे के लिए। तो इससे अच्छा मेक श्योर करो कि अपने बच्चे को आप डॉक्टर के पास लेके जाओ। सर्दी खांसी है पहले आप ट्रीट करवा लो। बहुत बार ऐसा होता है कि अगर बच्चे किसी के कांटेक्ट में आता है जिसे ऑलरेडी फीवर है, वायरल फीवर चल रही है, अगर उसके साथ भी आपके बच्चे खेलते हैं रहते हैं तो ऑब्वियसली आपके बच्चे बीमार पड़ेंगे। तो वो आप हमेशा ये मेक श्योर करो कि अगर कोई भी बीमार है तो उसके पास थोड़ा सा अवॉइड करो अपने बच्चे को जाने से, क्योंकि उस हिसाब से क्या होगा ना, अगर बच्चे आपके थोड़ा उससे दूर रहेंगे तो वो जल्दी ठीक भी हो जाएंगे। ऐसे भी जब बड़ों को फीवर हो जाता है या घर में किसी को भी फ्लू हुआ रहता है तो बच्चे ज़्यादा कांटेक्ट नहीं करे तो ज़्यादा अच्छा होता है। अगर आपके बच्चे को स्पेशली बेबीज़ को अगर सर्दी खांसी फीवर सब है तो आप उसे इमिडिएटली डॉक्टर के पास ले जाइए। डॉक्टर जो भी ट्रीटमेंट देंगे आप उसे फॉलो कीजिए। अगर आपके बच्चे को खांसी के साथ साथ उसे ब्रीदिंग में भी प्रॉब्लम आ रही है तो इमिडिएटली डॉक्टर के पास जाइए। अगर अब बच्चे आपके बहुत छोटे हैं या टोडलर्स बोले तो अगर 7 डेज़ हो चुके हैं उसके फीवर या कुछ ठीक नहीं हो रहे, आपने बहुत सारा होम रेमेडीज़ कर लिया है, तो प्लीज़ उस टाइम वेट मत कीजिए, आप तुरंत उसे डॉक्टर के पास ले जाइए और उसे अच्छे से ट्रीट करवाइए। आइए हम बात करते हैं उन रेमेडीज़ के बारे में जो कि मुझे कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा ही हेल्प किया है। क्योंकि मेरी बेटी कृषा अभी 1 साल की है, तो अभी कैसे विंटर आने वाली है तो थोड़ा सा मौसम चेंज होते ही हम थोड़ा सा उसका प्रिकॉशन करें तो वो बहुत ज़्यादा ही अच्छा था। बेबीज़ को इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है। ये होम रेमेडी अलग अलग बच्चों पे अलग अलग अप्लाई होगा। अगर आपके बच्चे 6 मंथ से नीचे हैं तो आप ये ट्राई नहीं करें। अगर आप 6 मंथ से ऊपर हैं तो आप उसे ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि 6 मंथ के नीचे के बच्चे को हम कुछ भी वैसा बाहर का फॉर्म नहीं दे सकते हैं, कोई भी होम रेमेडी नहीं कर सकते हैं। अगर बच्चे आपके 6 मंथ के हैं, 8 मंथ के हैं, 1 ईयर्स के हैं तो आप आराम से ये रेमेडी उस पर यूज कर सकते हैं। और 6 मंथ तक है तो उसे सिर्फ मम्मा का मिल्क चाहिए, बस वो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कुछ भी उसे होता है तो आप इमीडिएटली डॉक्टर के पास दिखाइए, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उसके लिए। उस पर कोई भी ऐसा होम रेमेडी वगैरह ट्राई नहीं कीजिए, क्योंकि बच्चे बहुत छोटे हैं और बहुत ज़्यादा ही वो नाजुक होते हैं। इस चीज़ के लिए आप अच्छे से अपने जो भी डॉक्टर है आपके नज़दीक के, आप उससे जाके संपर्क करें, उससे मिलिए और उस पर कोई भी होम रेमेडी ट्राई मत कीजिए। अगर होम रेमेडी की बात करें तो हम अभी मेरी बेटी कृषा 1 साल की हो चुकी है, तो उस पर हम क्या क्या होम रेमेडी ट्राई करते हैं तो चलिए हम आपसे शेयर करते हैं हम होम रेमेडी क्या क्या ट्राई करते हैं। अगर मैं होम रेमेडी की बात करूँ तो आप बच्चे को सबसे पहले सरसों
के तेल में लहसुन और अजवाइन डाल के उसे हल्का सा पका के उससे आप अच्छे से बच्चे के मसाज करें। स्पेशली ये छाती के अराउंड मसाज करें, क्योंकि बलगम ज़्यादा यहाँ जमा होता है, तो थोड़ा सा उसे आप मसाज करोगे अच्छे से तो वो बहुत ज़्यादा ही रिलैक्स फील करेगा। अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा खांसी है तो सेकेंड रेमेडी मैं बताती हूँ कि आप उसे होममेड सिरप दे सकते हो। होममेड सिरप बनाने के लिए आपको थोड़ा सा तुलसी चाहिए, थोड़ा सा अदरक का रस और शहद, ये आप तीनों मिला के अच्छे से पीस लो और उसके रस को आप उसे 1 चम्मच 2 चम्मच, लेकिन आप एक चीज़ करना, उसे हल्का सा गुनगुना करके पिलाना, नहीं तो बच्चे वो बहुत ठंडा होता है तो आप वैसे पिलाओगे उसे बहुत जल्दी राहत मिलेगी। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान देना, अगर आपके बच्चे 6 मंथ से नीचे हैं तो उसे नहीं देना। अगर 6 मंथ के ऊपर हैं, 1 साल के हैं, 2 साल के हैं, तो आप उसे अच्छे से दे सकते हो, उसे बहुत ज़्यादा ही आराम होगा। अगर थर्ड रेमेडी की बात करूं तो आप उसे गर्म पानी दो, लिक्विड ज़्यादा दो, वो भी गर्म, क्योंकि वो जैसे लिक्विड पिएगा उसके गले को बहुत ज़्यादा ही आराम मिलेगा, क्योंकि उसके गले में भी बहुत ज़्यादा दर्द होते हैं, इस कारण वो खाते भी नहीं है, कुछ पीते नहीं है, उसे खाना अच्छा ही नहीं लगता, क्योंकि वो कुछ भी खाने के बाद उसके गले में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो इसलिए आप उसे जब भी दें तो पानी गर्म करके दें, उसे सूप दें। इस तरह से आप दूध भी दे रहे हैं तो उसे गर्म दूध दें, उससे बहुत अच्छा उसे फील होगा। जब बच्चे को अगर खांसी है तो उस टाइम आप ये चीज़ देखिए, आप ठंडे चीज़ों को थोड़ा सा अवॉइड करें। अगर बच्चे छोटा है, 1 साल का है, 2 साल का, तो आप उसे थोड़ा सा सॉक्स पहना के रखें, सर में टोपी डाल के रखिए, जो कि आपके थोड़ा उसका कान और सर गर्म रहेंगे तो उसको उतना ज़्यादा कोल्ड का फील नहीं होगा, थोड़ा सा खांसी भी दबेगा। नहीं तो ऐसा होगा कि बार बार उसे ज़्यादा कान से कॉन्टैक्ट से ठंडा लगेगा, फिर पैर ठंडे हो जाएंगे, तो बच्चे बहुत जल्दी जल्दी बीमार भी पड़ते और खांसी और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आप ये चीज़ ध्यान में रखें कि बच्चे को हल्का गर्म कपड़ा पहना के रखें। अगर आपके बच्चे दूध पीते हैं तो उसे थोड़ा सा गर्म दूध दें और उसमें 1 पिंच, ज़्यादा नहीं, बस 1 पिंच आप उसे हल्दी डाल के दें। हल्दी डाल सकते हैं, फिर उसमें आपको सूंठ पाउडर आता है, बहुत लोग सौंठ बोलता है, आप वो भी 1 चुटकी आप डाल सकते हैं। 1 चुटकी से कम भी डालोगे तो चलेगा, क्योंकि वो भी खांसी को कम करने में, कफ को रिलीज करने में बहुत ज़्यादा ही फ़ायदा होता है। आप अपने बच्चों पे ये आजमा के देख सकते हैं। अगर आपके बच्चे सो रहे हों तो रात में अगर सोते हैं तो उसे ऊंचा करके तकिया डालिए और उसे सर पे देके अच्छे से सुलाइए, क्योंकि ऊंचा रहेगा तो उसे ब्रीदिंग प्रॉब्लम कम होगी। अगर नीचे रहेगा तो बार बार उसके नाक ब्लॉक हो जाएंगे, फिर वो रात में सो नहीं पाएंगे, फिर वो उठ जाएंगे। उस चक्कर में आपका भी नींद डिस्टर्ब होगा और उसे जो परेशानी हो रही है तो उस कारण वो भी बहुत ज़्यादा ही डिस्टर्ब होंगे। आई होप आपका थोड़ा बहुत हेल्प हुआ होगा इस होम रेमेडी से। एक्चुअली मेरी बेटी कृषा को जब भी उसे सर्दी खांसी होती है, तो स्पेशली खांसी जब होती है तो मैं उसे इस तरह से ही ट्रीट करती हूँ और वो बहुत जल्दी ही अच्छे से सुकून वाला नींद सो। ऑब्वियसली अगर आपके बच्चे बीमार होंगे तो आप भी नहीं ठीक से सो सकते हो और बच्चे को तकलीफ होगी तो वो भी अच्छे से नहीं सो पाएंगे। अगर आपको ये मेरा छोटा सा वीडियो होम रेमेडी का अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।